इंडिया के एक लड़के को एरोप्लेन में बैठकर छोटा सा मजाक करना इतना महंगा पड़ गया कि उसे अब 1 करोड़ रुपए का जुर्माना लग गया है और जेल जाना पड़ सकता है, वो अलग। लड़के का नाम है आदित्य वर्मा और वो इंग्लैंड से स्पेन जा रहा था। एरोप्लेन के उड़ते ही आदित्य ने स्नैपचैट पर अपने दोस्त को लिखा कि आई एम ऑन द वे टू ब्लो द प्लेन एंड आई एम द मेंबर ऑफ तालिबान, यानी कि वो तालिबान का सदस्य है और वो प्लेन को उड़ाने जा रहा है। उड़ाने का मतलब आप समझ गए होंगे। उसे लगा कि इतने से मैसेज से क्या ही होगा, पर आदित्य का ये मैसेज एयरपोर्ट सिक्योरिटी वालों ने इंटरसेप्ट कर लिया और तुरंत स्पेनिश एयरलाइन को भेज दिया। स्पेनिश एयरलाइन वालों ने फ्लाइट की सुरक्षा के लिए तुरंत 2 फाइटर जेट भेज दिए। इसके बाद जैसे ही आदित्य स्पेन एयरपोर्ट पर उतरा, उसे तुरंत गिरफ्तार कर लिया गया और पूछताछ में यह पता चला कि आदित्य ने सिर्फ मजाक में वो मैसेज लिखा था। लेकिन अब उसे इस मजाक के लिए कोर्ट ने 20 लाख रुपए का जुर्माना और 2 फाइटर जेट भेजने में लगे 85 लाख रुपए भरने का आदेश दिया है। और इसीलिए हमने आपसे पहले भी कहा था कि प्लेन में या एयरपोर्ट पर बॉम्ब या टेररिज्म जैसे शब्दों का इस्तेमाल करने से पहले मुंह संभाल लेना। मिलता अगली वीडियो।